નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે તો રણ અગિયાર વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં પાઠ સોળ આ પાઠનું નામ છે કલ્પના શક્તિ આ પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડિયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિડિયો લાઇક કરો શેર કરો અને

बीजो प्रश्न मतीराम और भूषण कैसी कविता लिखते थे तो जवाब मासे ऑप्शन ऑप्शन वीर रस से परिपूर्ण कपिल ने कितने तत्वों की चर्चा की है कपिल ने 25 तत्वों की चर्चा की है चौथा प्रश्न लेखक कल्पना को लेकर कैसे रहने के लिए कहते हैं चौकस पांचवा प्रश्न लेखक ने कल्पना जन्य को कैसा बताया तो जवाब मान से ऑप्शन ग क्षणिक और नश्वर ત્યાર પછી प्रश्न नंबर 2 निम्नलिखित प्रश्नों के एक-एक वाक्य में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न छे। गीत गोविंद किसकी रचना है जवाब गीत गोविंद श्रृंगार रस के प्रसिद्ध कवि जयदेव की रचना है बीजो प्रश्न लेखक ने कल्पना की कैसी बला कहा है किसी ने कल्पना पिशाचिनिका और छोड़ नहीं पाया तीसरा प्रश्न रेखा गणित के प्रवर्तक कौन है रेखा गणित के प्रवर्तक यूक्लिडिस એટલે કે યુક્લિડ है। चौथा तो प्रश्न मनुष्य में सबसे बड़ी अद्भुत शक्ति कौन सी है जवाब मनुष्य में सबसे बड़ी अद्भुत शक्ति उसकी कल्पना शक्ति है जिसे प्रतिभा भी कहते हैं त्यार પછી प्रश्न नंबर 3 निम्नलिखित प्रश्नों के दो-दो वाक्यों में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न कविजन नई नई रचनाओं के जरिए क्या दिखलाते हैं? जवाब कविगण अपनी कल्पना शक्ति के द्वारा जगत स्पष्टता ब्रह्मा के साथ होड़ करते हैं वे अपनी नई नई रचनाओं के जरिए न जाने कितनी सृष्टि निर्माण चातुरी दिखलाते हैं। बीजो प्रश्न लेखक किन कवियों की कल्पना शक्ति पर चित चकित और मुग्ध है जवाब कवियों की रचनाओं में कल्पना शक्ति का पूर्ण उद्धार देखा जाता है इस दृष्टि से कवि कालिदास श्री तथा मिल्टन आदि कवियों की कल्पना शक्ति पर चित -चकित और मुग्ध है जो प्रश्न कवि अपनी कल्पना शक्ति के द्वारा किसके साथ होड़ करना अनुचित समझते है जवाब कवि अपनी कल्पना शक्ति के द्वारा जगत के त्रष्टता ब्रह्मा के साथ होड़ करना अनुचित अनुचित नहीं समझते इसका कारण यह है कि जगत त्रष्टता ब्रह्मा तो एक ही बार जो कुछ बन पड़ा सृष्टि निर्माण कौशल दिखाकर मुक्त हो गए पर कवि अपनी कल्पना शक्ति के द्वारा नित्या नई नई रचनाएं गढ़कर सृष्टि निर्माण चातुर्य दिखलाते रहते हैं चार पी चौथो प्रश्न कल्पना शक्ति में किनको परखने की कसौटी है कल्पना शक्ति में कल्पना करने वाले व्यक्ति के हृदयगत भाव या मन को परखने की कसौटी है प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के पांच छो वाक्यों में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न बालकृष्ण भट्ट के निबंध लेखन के विशेषताओं पर प्रकाश डालिए जवाब श्री बालकृष्ण की गिनती हिंदी के अच्छे निबंधकारों में की जाती है उन्हें विविध विषयों पर निबंध लिखे हैं। उनके निबंध कल्पना प्रधान नहीं है वे निबंधों में व्यवहार बुद्धि को अधिक महत्व देते हैं। उनकी शैली सरल और सरस है उनकी रचनाओं में व्यंग... व्यंग्य की गुदगुदी मिलती है बीजो प्रश्न लेखक ने कल्पना पिशाचिनी अथवा भूतनी किस भाव से कहा है जवाब लेखक ने कल्पना को एक महत्वपूर्ण शक्ति माना है उसके अनुसार कवियों और लेखकों ने इस शक्ति के बल पर ही अमर और साहित्य की, की परंतु लेखक ने व्यंग्य करते हुए कल्पना को या पिचासीनी भी कहा है। लेखक मानते हैं कि सिर्फ कल्पना करना ही पर्याप्त नहीं होता कल्पना के साथ साथ अभ्यास का होना भी जरूरी है वरना संपूर्ण भारत की इस कल्पना के पीछे नष्ट हो गया जहां कल्पना के अलावा कर दिखाने योग्य कुछ रहा ही नहीं है प्रश्न नंबर पांच आशय स्पष्ट कीजिए पहले यह कल्पना बुरी बला है मनुष्य तरह तरह की कल्पनाएं करता है निरर्थक कल्पना करना वहां में तीर मारने के सामने करना हवा में तीर मारने के समान होता है कल्पना का तब तक कोई उपयोग नहीं होता जब तक उसे कार्य रूप में परिणत न किया जाए इसीलिए मन के लिए तरह तरह की कल्पनाएं करना बुरी बला ही है। प्रश्न मनुष्य की अनेक शक्तियों में कल्पना शक्ति भी एक अद्भुत शक्ति है जवाब मनुष्य अपनी मानसिक शक्तियों के बल पर अनेक कार्य पूरे करता है उसकी विभिन्न मानसिक शक्तियों में कल्पना शक्ति एक अद्भुत शक्ति है कल्पना शक्ति के बल पर ही अनेक लोग बड़े बड़े कवि विचारक वैज्ञानिक विभिन्न सिद्धांतों के प्रवर्तक और प्रतिभावान मनुष्य कहलाते हैं जिनकी चर्चा देश दुनिया में होती है इस तरह मनुष्य की कल्पना शक्ति भी एक अद्भुत शक्ति है त्यार नंबर छह समाज भेद बताइए तो चलो जो तर्क वितर्क तर्क और वितर्क द्वंद्व समास महादार्शनिक महान दार्शनिक कर्म समास सृष्टि निर्माण सृष्टि का निर्माण तत्पुरुष समास निर्माण कौशल निर्माण का कौशल तत्पुरुष समास ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 7 લેખકને નિમ્નલખિત શબ્દો કા વ્યંગ્ય કે લિયે કિસ તરહ ઉપયોગ કિયા હૈ પેલો પ્રશ્ન લેખકને નિમ્નલખિત શબ્દો કા વ્યંગ્ય કે લિયે કિસ તરહ ઉપયોગ કિયા હૈ ગૌતમ કપીલ અને કલ્પના તો ચાલો જોઈએ લેખક કહેતે હૈ કે ઇસ કલ્પના પિછાસીની કા ઓર छोर किसी ने नहीं पाया है अनुमान करते करते हैरान होकर गौतम मुनि गौतम हो गए कपिल बेचारे पच्चीस तत्वों की कल्पना करते करते पीले पड़ गए यह कल्पना बुरी बला है इससे चौकस रहने में ही भलाई है इसके पेच में पड़ोगे तो पत्ता ना ही पड़ेगा त्यार प्रश्न नंबर आठ दिए गए विकल्पों में से रिक्त स्थान की पूर्ति उचित विकल्प चुनकर कीजिए પેલું કલ્પના શક્તિ ઈશ્વર પ્રદત્ત શક્તિ હે બીજું કલ્પના શક્તિ કો પ્રતિભા કે નામ સે પુકારતે હે ત્રીજું કલ્પના શક્તિ કે દ્વારા બ્રહ્મા કે સાથ હોડ કરના કુછ અનુચિત નહીં હે વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ અગિયાર વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ સોળ તેમના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઇબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ સત્તરની અંદર ત્યાં સુધી આવજો